इंडिया की वजह से 141 बच्चों की डेथ हो गई। ये मैं नहीं, गैम्बिया, उज्बेकिस्तान और कैमरून की मीडिया कह रही है। हुआ है कि रिसेंटली इन देशों के बच्चों में किडनी फेलियर, लंग बस्ट और नेजल ब्लीडिंग जैसे डेडली केसेस सामने आए। जब WHO ने उन बच्चों को दिए गए कफ सिरप पर टेस्ट किया तो पता चला कि उनमें अनएक्सेप्टेबल अमाउंट में इथिलीन ग्लाइकोल और डाइथिलीन ग्लाइकोल प्रेजेंट है। पिछले कुछ सालों में इंडिया ने मेडिसिन एक्सपोर्ट करके पूरे वर्ल्ड में लाखों जानें बचाई है, लेकिन आज उन्हीं इंडियन कंपनीज पर उंगली उठाई जा रही है। जब इंडियन अथॉरिटीज को इसके बारे में पता चला तो कफ सिरप मैन्युफैक्चरर्स को क्वालिटी चेक के लिए बोला गया। शॉकिंगली 50 कंपनियां तो बेसिक सेफ्टी नॉर्म्स ही मीट नहीं कर पाए। मेड इन फार्मास्यूटिकल जैसी कंपनीज को शट डाउन तक करवाया गया। लेकिन सिर्फ कुछ कंपनीज की वजह से पूरे इंडिया को गलत ठहराना सही है क्या? बिल्कुल भी नहीं। और इसीलिए इस इंफॉर्मेशन को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फैलाओ।